Hello students, welcome back to our physics lecture. So today we are starting with a new chapter of our syllabus, that is work, energy and power. As you have seen this, if you refer to the ICC book, that is concise of class 10th, you will get to see this chapter is on the second, is on the first unit, force, work and energy. The chapter is that work, energy and power. Okay, so today we will be discussing about the chapter work, energy and power. So before discussing, before detailed discuss of this chapter, let us see what are the basic terms. Let us start our chapter with the basic term. The first one, definition. Because before entering in this chapter, before going in detailed study of work, energy and power, we should be clear with the terminology that we are using in this chapter. So what are the terminology, what does it mean, and how we can use this terminology in day-to-day life, we will see about that. So first point over here is the definition of work. Definition of work, you can see over here. So what is the definition? Work is said to be done only when the force applied on a body makes the body move. Very important point. Means if you are applying force to any object, any of the object, if you are applying the force, the body should move. Until this body is not moving, you cannot say that work has done. Since you have, if you are applying force to a ball, the ball should move, then you can say that you have done the work. If you are applying force to the wall and wall is not moving, a ball is not moving, then you cannot say that you have done some work. Okay, of course you have spent some energy, but not you, but the work done for in this condition will be zero. That is, if I will conclude this statement that there is displacement of the body, that is, there is a displacement of a body. What does it mean? Work is done, then body will displace from one point to the another. From one point to the another. So one more point, the important point over here is that work is a scalar quantity. Work is not a vector quantity, because definition is saying that body should displace, there should be some displacement, a body should travel some distance from one point to another. So some student can think that work is talking about force. If work is talking about force and displacement, and we know that displacement is a vector quantity, so work should be vector quantity. No, this is wrong concept. Work is a scalar quantity. Okay, to do work, you does not need any kind of direction, you just need the magnitude. Means if you want to define the work, it is a scalar quantity. What does it mean? Scalar, what is scalar quantity? Anything which can define alone by the magnitude. It does not need any kind of direction to explain that physical quantity. So work is one of them. Work is a scalar quantity. Okay. As you can see the example below, what you will see? The man is pushing a car. He is applying the force and body is accelerated. Accelerated means there is a change in velocity. What is acceleration? What does acceleration mean? Change in velocity. What is acceleration? That is change in velocity. There is a change in velocity. Let us consider the initial state. It is at rest condition. The velocity will be zero. After that, body is moving with some speed. Let us consider speed x. Speed is changing. Of course, the speed will, if the body's speed is changing, the body will displace from one point to another. What does it mean? That the work is done over here in the first diagram. The second, the same person is pushing something like a motor. A motor, he is pushing a grass cutter, grass cutting motor. He is applying the force. An object is moving on the right hand direction. This object is displaying the force is applied. The force is applied. Force is applied on the body. And body is moved from one point to another. That is, you can say a displacement is done in the body. So you can say, excuse. So you can say that body has done some work on the object. Okay, clear?
clear with the first term, that is work. Let me repeat the definition. Work is said to be done only when the force applied on a body makes the body move. That is, there is a displacement of the body. Okay, bachcho clear yahan tak? Hope so, I'm clear with the definition and you are clear with the concept. Clear with the concept. Concept should be clear. Concept should be clear. The most important thing is that concept, because we have to apply this concept in the numerical section. Okay. Now let us go to the next slide. What the next slide means? Work factor affecting. Work factor affecting means what are the factors affecting the work? What are the factors? We have seen that in the previous slide that I have explained to you that what is work. Apply the force on the object, an object will displace. Apply the force, an object will displace. Na, matlab yahan pe do cheeze mandatory hai. Ek to force hona chahiye, par isi force se kaam nahi banega. Object ko ek jagah se ek point se dusre point pe displace bhi karwana hai. Matlab yahan pe dono cheeze available hai. To work factor kya ho gaya tha? Amount of work done depends on the amount of force. More the force, more will be the work done. More the distance, more will be the work done. ये देखिए, जितना ज्यादा फोर्स हम अप्लाई करेंगे इस पर्टिकुलर कार पे, उतना तेजी से कार मूव करेगा. नो डाउट, उतना तेजी से कार मूव करेगा, उतनी ही ज्यादा डिस्प्लेसमेंट भी तो होगी, उतनी ही ज्यादा डिस्प्लेसमेंट भी होगी जितनी ज्यादा फोर्स अप्लाई करोगे. और वर्क डन यही तो कहता था कि वर्क डन क्या था. वर्क डन ये कह रहा था कि आप फोर्स अप्लाई कीजिए किसी भी ऑब्जेक्ट पे, और अगर वो ऑब्जेक्ट मूव करता है फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर, देन यू कैन से दैट यू हैव डन वर्क ऑन दैट ऑब्जेक्ट. मतलब यहाँ पे फोर्स और डिस्प्लेसमेंट एक मैंडेटरी चीज है. सो व्हाट आर द फैक्टर्स ऑन विच वर्क डन डिपेंड्स? अमाउंट ऑफ फोर्स एंड सेकेंड डिस्टेंस. ओके, सो क्लियर. आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं. अब इसके नोट्स बना रहे हैं साथ ही साथ. Next part, the amount of work done by a force is equal to the product of the force and the displacement of the point of application of force in the direction of force. So, ab hame pata chal gaya hame ki what is the force. We are clear with the formula of force. Sorry, we are clear with the concept of work done. Sorry, we are clear with the concept of work done. The work done, factors affecting the work done are force and displacement. Okay, we were clear with that. So we will see the formula, how we can calculate the work done. So work done can be calculated using the formula, that is work equals to force into displacement. This force into displacement means aapko agar work ka magnitude nikalna hai, to aapko force pata hona chahiye. और साथ में कितना डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट उस बॉडी ने ट्रेवल किया है, आप अगर आप वो फाइंड कर लीजिए तो आप वर्क डन फाइंड निकाल सकते हो. तब क्या कर सकते हो? वर्क डन निकाल सकते हो. सो अगर फॉर्मूले के टर्म से लिखेंगे तो W क्या होगा? W इक्वल्स टू F इनटू S. W इक्वल्स टू F इनटू S. डिस्प्लेसमेंट इज डिनोटेड बाय S एंड फोर्स इज डिनोटेड बाय F. सो द फॉर्मूला फॉर वर्क डन इज फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट. To remember this, this is an important part. What is work done? Work done equals to force into displacement. There is a special case. That is zero work done. This is a special case. This is zero work done. भाई work done zero करवाना है. तो क्या रहेगा? Any one of the quantity zero कर दीजिए. Any one of the quantity. अगर हम displacement को zero करते हैं, तो क्या होगा? Zero into F will be zero. Work done will be zero. सिंपल सी बात है, लॉजिक कहता है इफ द फोर्स एक्ट ऑन अ बॉडी एंड द बॉडी डज नॉट मूव, भाई बॉडी को मूव ही नहीं करेगी, दैट इज डिस्प्लेसमेंट इज जीरो, देन द वर्क डन इज आल्सो जीरो. ऑफ कोर्स W इक्वल्स टू F इनटू S होता है सर. इफ आई एम सेइंग, सर इफ यू आर सेइंग दैट जो S है, इफ S इज जीरो, दैट W इक्वल्स टू F इनटू जीरो, this W will be zero, so work done will be zero. So in this case, this man is applying the force on wall, but wall to displace nahi hogi, wall fixed hai. Wall kaise? Wall is fixed. Wall thodi displace kar sakta hai koi, theek hai? To yahan pe displacement kya hua?
value of s is 0, therefore work done will be 0. Value of s is 0, therefore work done is 0. Is work done in above situation? No. No work is done in the above situation. Work is done when a force moves an object over some certain distance. Hamesha keh rahe, work is done when object is moved at certain distance. Okay. Are you clear with this? Now let us see the next part. Expression of work. You see the new expression, that is force equals to W, that is work done equals to F was force, S was displacement, and the new term, that is cos theta. From where this cos theta has come? Now you can see in the below diagram that force is not applying in a horizontal or vertical direction. Force is applied at certain angle. You can see the certain angle, that is theta. You can see over here theta. आप यहाँ पे देख सकते हो बच्चों, यहाँ पे थीटा है, थीटा फॉर्म हो रहा है इस पर्टिकुलर सेक्शन में, एंगल फॉर्म हो रहा है, है ना? मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम एंगल फॉर्म कर रहे हैं। जब भी हम फोर्स की डायरेक्शन और डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन में एक एंगल फॉर्म होता है, तो यहाँ पे एक्सप्रेशन, जो वर्क का एक्सप्रेशन है, वो चेंज हो जाता है। दैट इज डब्ल्यू इक्वल्स टू एफ कॉस थीटा। समटाइम फोर्स अप्लाई टू द बॉडी is in certain angle. Sometimes force applied to the body is in certain angle due to which body is displaced in another direction. Other than the force applied. In such case, the amount of work done by that can be determined in two ways. अब इस केस में देखिए, यहाँ पे क्या कर रहा है, यहाँ पे जब देख रहे हो कि पर्सन क्या कर रहा है, इस बॉक्स को मूव करने की कोशिश कर रहा है, पर जो फोर्स है इट इज inclined to the surface, that is at certain angle, and the displacement of the object is from A to B. Displacement is horizontal, means direction of force and direction of displacement are completely different, which are making certain angle. You can say like this, it's an angle theta, angle theta form ho raha hai in first case, even in second case. Ab dekho, force kaise apply ho raha hai, force is applied horizontal, displacement is somewhat inclined, so there is certain angle form between force and displacement. Between force and displacement कोई angle form हो रहा है, ठीक है? यहाँ पे कोई एक angle form हो रहा है, this is let us consider theta. तो अब हम किस तरीके से find कर सकते हैं इसे? By finding component of displacement of that body in the direction of force, or by finding the component of force in the direction of displacement. दोनों अलग तरीके से, ठीक है? ध्यान से पढ़ना है, फिर से पढ़ते हैं। वे फाइंडिंग द कंपोनेंट, ये कंपोनेंट फाइंड करना है किसका, ऑफ डिस्प्लेसमेंट ऑफ दैट बॉडी इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, या फिर कंपोनेंट ऑफ फोर्स द डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट। अब हम क्या करना है, कंपोनेंट फाइंड करना है। किसके कंपोनेंट फाइंड करेंगे हम, किसके कंपोनेंट फाइंड करेंगे? इन फिजिक्स एक चीज हमेशा याद रखना, जो इंक्लाइंड फोर्स होता है ना, जो इंक्लाइंड फोर्स होता है, आप जब 11th और 12th में जाओगे तो कंसेप्ट आएगा सर्कुलर मोशन में, जिसे कहते हैं बैंकिंग ऑफ लोड। एक कंसेप्ट आता है बैंकिंग ऑफ लोड, सर्कुलर मोशन में आएगा जब आप 11th और 12th की स्टडी करोगे, तो वहां पे कहता है बैंकिंग ऑफ लोड। तो बैंकिंग ऑफ लोड मतलब क्या होता है, एक चीज समझते हैं। बैंकिंग ऑफ लोड में कंसेप्ट आता है, बहुत बढ़िया कंसेप्ट है। क्या कहता है कि जो फोर्सेस का कैलकुलेशन होता है ना, वो हमेशा हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल फोर्स ही हम कैलकुलेट कर सकते हैं। डायरेक्ट अगर कोई कैलकुलेशन करना है किसी फोर्स का, यू नीड टू हैव योर फोर्स इन हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल डायरेक्शन। जब कभी हमारा फोर्स इंक्लाइंड होता है, एक सर्टन एंगल बनाता है, जब भी हमारा फोर्स, किसी भी तरीके का फोर्स, जब किसी भी तरीके का फोर्स हम कह रहे हैं, जब इंक्लाइंड होता है, तो हम उसे क्या करते हैं, उसका कंपोनेंट बनाते हैं। कंपोनेंट मतलब उसे तोड़ देते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कंसिडर, ये है हॉरिजॉन्टल सर्फेस, ये आपका फोर्स का डायरेक्शन है। अब हमने क्या कह दिया, हमने क्या कहा था कि हम किस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, सिर्फ वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। मैं इंक्लाइन फोर्स को क्या कर दूंगा, इसका रिजल्टेंट तोड़ दूंगा, एक हिस्सा इसका वर्टिकल रहेगा, कुछ हिस्सा इसका हॉरिजॉन्टल रहेगा, कुछ हिस्सा वर्टिकल, मतलब यहां पे आएगा एफ, इस तरफ भी आएगा एफ,
ये बन जाएगा आपका एफ कॉस थीटा, ये बन जाएगा आपका एफ साइन थीटा। मतलब एक फोर्स को जब हम तोड़ते हैं तो दो कंपोनेंट में तोड़ा जाता है, साइन थीटा के कंपोनेंट में और कॉस थीटा के कंपोनेंट में। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे साइन और कॉस क्या करता है, एंगल बनाता है। साइन और कॉस थीटा एंगल बनाता है, आपने देखा होगा है ना, याद आ रहा है आपको, मैथ्स मैथमेटिक्स बेसिक मैथमेटिक्स है ये, बेसिक मैथमेटिक्स। जब भी हम किसी इंक्लाइन फोर्स को ब्रेक करेंगे कितने कंपाउंड में टूटेगा, दो दो कंपाउंड में टूटेगा, दैट इज साइन थीटा एंड कॉस थीटा। फोर्स का साइन थीटा और फोर्स का कॉस थीटा, बिकॉज हम तोड़ किसे रहे हैं, फोर्स को ही तो तोड़ रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम इंक्लाइन जब फोर्स आएगा तो हम साइन थीटा और कॉस थीटा आएगा। यहाँ पे हम साइन थीटा यूज नहीं करेंगे बिकॉज एक सिंगल डायरेक्शन में हमें यूज करना है, एक सिंगल डायरेक्शन में हम तोड़ रहे हैं। तो यहाँ पे जो हम कंपोनेंट यूज करने वाले हैं वो कॉस थीटा। अब यहां से एक चीज बनता है कि सर साइन थीटा किस तरफ लिखना है और कॉस थीटा किस तरफ लिखना है, ये हमें समझ में नहीं आ रहा है। जिसका बेसिक एक बेसिक तरीका है याद रखने का क्या है, ये फोर्स किसके रेफरेंस में बन रहा है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक ग्रीन पेंसिल से हाईलाइट कर देता हूँ। ठीक है, ग्रीन पेंसिल हाईलाइट करते हैं, ये फोर्स किसके रेफरेंस में टूट रहा है, सर ये रेफरेंस में टूट रहा है, सर ये इसका रेफरेंस है, ये हॉरिजॉन्टल जो है ना सर, एक्स एक्सिस, एक्स एक्सिस के रेफरेंस में, एक्स एक्सिस में डिस्प्लेसमेंट है और फोर्स इंक्लाइंड है। एफ साइन थीटा तो सर एक्स्ट्रा हमने बनाया, इसके रेफरेंस में टूट रहा है, मतलब ये साइन ये साइड हो जाएगा कॉस थीटा और ये तरफ हो जाएगा साइन थीटा। किसके रेफरेंस में टूट रहा है, एफ इज इन द रेफरेंस ऑफ हॉरिजॉन्टल सरफेस, तो जिसके रेफरेंस में होता है जहां से एंगल बनता है, देखो एंगल मैं अगर बनाऊ इसको कैसे बनेगा, दिस इज हॉरिजॉन्टल, इस तरफ से एंगल बनेगा थीटा एफ, तो ये कॉस थीटा कहलाएगा। फिर और ज्यादा बढ़ेंगे फिर इस तरीके से होते साइन थीटा कहलाएगा। सबको समझ में आ गया होगा, ठीक है, तो इस तरीके से ध्यान रखना है चीज है, एफ कॉस थीटा एफ साइन थीटा। तो हमें क्या करना है, हमें कंपोनेंट करना है, किसका डिस्प्लेसमेंट, मतलब पहले हम डिस्प्लेसमेंट को तोड़ेंगे दो कंपोनेंट में और फिर उसका डायरेक्शन ऑफ फोर्स के डायरेक्शन में आप इस तरीके से सॉल्व कर सकते हो इंक्लाइन फोर्स को, या फिर आप फोर्स को तोड़िए उसके कंपोनेंट में और उसका सॉल्व कीजिए। ठीक है, दोनों तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो इस पर्टिकुलर न्यूमेरिकल को, सॉरी कंसेप्ट को। अब देखेंगे कि किस तरीके से हम सॉल्व करते हैं, इसे सॉल्व कैसे किया जाता है। ठीक है, चलो आते हैं थ्योरेटिकली, आप सब क्लियर हो गए, तो अब आते हैं हम थोड़ा मैथमेटिकल एक्सप्लेनेशन में। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है जो हम एक्सप्रेशन पढ़े हैं, व्हाट वाज आवर एक्सप्रेशन, व्हाट वाज आवर एम, कि हम इस एक्सप्रेशन को डिराइव कर रहे हैं, डब्ल्यू इक्वल्स टू एफ एस कॉस थीटा, ये हमें एक्सप्रेशन लाना है। अब किस तरीके से लाएंगे हम ये देखते हैं, ये एक्सप्रेशन के लिए हम ये टू डिफरेंट मेथड यूज करें। पहला मेथड है फाइंडिंग द कंपोनेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट, मतलब हमें डिस्प्लेसमेंट को तोड़ना है, किसका कंपोनेंट है, डिस्प्लेसमेंट का कंपोनेंट है। ठीक है, ओके, अब डायग्राम पे देखिए, डायग्राम पे देखिए क्या कह रहे हैं, सपोज अ कॉन्स्टेंट फोर्स एफ एक्ट्स ऑन अ बॉडी अलोंग ए बी एंड डिस्प्लेस द बॉडी ऑन इंक्लाइन सरफेस टू ए टू सी। मतलब फर्स्ट केस में क्या हो रहा है, जो फोर्स है, ठीक है ध्यान देना, बिकॉज हमें बहुत सारे कलर डिफरेंट डिफरेंट कलर के पेन यूज होने वाले हैं, तो ध्यान देना है। जो फोर्स है, हम इस फोर्स के बारे में बात कर रहे हैं, इस फोर्स के बारे में बात कर रहे हैं, क्या कह रहे हैं, हमने कहा कि जो फोर्स है, जो एफ फोर्स है ना, ये फोर्स अप्लाई हो रहा है ए बी के डायरेक्शन में, मतलब जो फोर्स है इसका डायरेक्शन क्या रहेगा, ए टू बी, पर जो डिस्प्लेसमेंट है वो कहां से हो रहा है। अब देखो डिस्प्लेसमेंट जो बॉक्स है, बॉक्स का जो डिस्प्लेसमेंट है, लेट अस कंसीडर एक्स और वाई, बॉक्स का डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट मतलब बॉक्स मूव कर रहा है फ्रॉम एक्स टू वाई, या फिर हम इसे कह सकते ए टू सी, ए टू सी की तरफ मूव कर रहा है जो बॉक्स है, बॉक्स एक्स साथ में, ये बॉक्स एक्स है जो ऐसा ट्रेवल करता है, किस तरफ कर रहा है, ए टू सी के तरफ एक्स कर। अब फोर्स की डायरेक्शन अलग है, डिस्प्लेसमेंट की डायरेक्शन अलग है, मतलब यहां पे कहीं ना कहीं एंगल के बारे में बात होगी, तो यहां पे दिखाई दे रहा है कि एंगल जनरेट हो रहा है, दैट इज थीटा, एंगल जनरेट हो रहा है थीटा। ठीक है, जो हम अभी मेथड यूज करने वाले हैं, मेथड क्या रहेगा, कंपोनेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट, मतलब हमें क्या करना है, डिस्प्लेसमेंट को तोड़ना है।
ठीक है, डिस्प्लेसमेंट को तोड़ना है तो तोड़ देंगे. द डिस्प्लेसमेंट ऑफ बॉडी इज एसी, डिस्प्लेसमेंट कितना है बॉडी का, डिस्प्लेसमेंट ऑफ द बॉडी लेट अस कंसीडर पॉइंट डिस्प्लेसमेंट इज ए टू सी, दैट इज एसी, डिस्प्लेसमेंट इज एसी. ओके, यहां तक क्लियर, डिस्प्लेसमेंट हो गया सर, क्लियर है, पक्का क्लियर है. विच इज एट एन एंगल ऑफ थीटा टू द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, डिरेक्शन की डिरेक्शन ऑफ फोर्स हॉरिजॉन्टल और ये चीज इंक्लाइंड, ये है डिस्प्लेसमेंट, ये है फोर्स आपका. कितना एंगल पे इंक्लाइंड है सर, एंगल हमें पता नहीं पर एंगल यहाँ पे गिवन है, दैट इज थीटा डिग्री पे सर, थीटा एंगल पे ये इंक्लाइंड है, थीटा डिग्री पे. चलो मान लिया थीटा डिग्री पे इंक्लाइंड है. अब हम फाइंड करें, टू फाइंड द कंपोनेंट ऑफ डिस्प्लेसमेंट इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, परपेंडिकुलर सी बी इज ड्रॉन फ्रॉम द पॉइंट सी ऑन ए बी. अब हमने क्या कर दिया, कुछ इस तरीके से इंक्लाइन था, हमने बना दिया परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया, तो यहाँ पे हमने परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया पॉइंट सी से ए बी पे, पॉइंट सी से ए बी पे, पॉइंट सी से ए बी पे हमने परपेंडिकुलर ड्रॉप के, ध्यान देना स्टेप बाय स्टेप, क्या किया पॉइंट सी से पॉइंट बी पे ए बी लाइन पे परपेंडिकुलर ड्रॉप कर दिया. Then the component of displacement in the direction of force AB, AB के तरफ जो force का displacement का component रहेगा, जो displacement हम break करना चाहते हैं, इसकी value क्या आएगी, level यहाँ पे कुछ कुछ ना कुछ एक component बनेगा. ठीक है, तो हमें work done क्या होता है, हमें पता है work done sir equals to force into displacement होता है, but in this case हमारा displacement क्या है AB, क्योंकि हम इंक्लाइन नहीं कैलकुलेट कर सकते, सब हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली कैलकुलेट कर सकते हैं. तो अगर हमने फोर्स हॉरिजॉन्टल लिया तो हमने डिस्प्लेसमेंट भी हॉरिजॉन्टल ले लिया ए बी, पर क्या ए बी ट्रू डिस्टेंस है, नहीं सर, बिकॉज वो इंक्लाइन पे ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है ना कि हॉरिजॉन्टल पे. तो इस केस में आप देख सकते हो कि एक राइट एंगल ट्राइंगल है, ये क्या ये राइट एंगल ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल है. सो इन ट्राइंगल, इन ट्राइंगल ए बी सी, इन ट्राइंगल ए बी सी, अगर हम इसे कॉसेट अप्लाई करते हैं, आइडेंटिटी, आइडेंटिटी कॉसेटा क्या होता है, कॉसेटा होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ट्रिग्नोमेट्री आइडेंटिटी बेटा सब लोगों ने आया होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस. हमारे केस में बेस क्या है, फिर बेस इज ए बी और हाइपोटेनियस इज सर ए सी, ए बी है और ए सी है, और ए सी क्या है, ए सी तो सर डिस्प्लेसमेंट है, दैट इज एस. तो हम क्या लिख सकते हैं, कॉस थीटा इक्वल्स टू ए बी अपॉन एस, बिकॉज ए सी इक्वल्स टू एस है, ए सी इक्वल्स टू एस, दैट इज डिस्प्लेसमेंट. देयरफॉर ए बी को कैसे लिख सकते हैं, ए बी इक्वल्स टू एस कॉस थीटा, ए बी इक्वल टू क्या होगा एस कॉस थीटा. देयरफॉर वर्क डन, देयरफॉर वर्क डन फ्रॉम इक्वेशन वन, देयरफॉर वर्क डन फ्रॉम इक्वेशन वन, यू कैन से दैट वर्क डन इक्वल टू एफ, ए बी की जगह वैल्यू पुट कर देंगे, दैट इज ए बी की जगह वैल्यू पुट कर देंगे, कौन सी वैल्यू पुट करेंगे, इक्वेशन नंबर टू की वैल्यू पुट कर देते हैं ए बी की जगह, तो इट विल बी ए बी विल बी एस कॉस थीटा. So your answer is ready over here. ये बन गया आपका component. Step समझ में आए बच्चों? Step समझ में आ गया? Step important है. फिर से एक बार ध्यान से देख. चीजें क्लियर है यहां तक, ओके. फर्स्ट फर्स्ट कंपोनेंट रेडी है हमारा, फर्स्ट कंपोनेंट रेडी हो चुका है, मतलब फर्स्ट कंपोनेंट सबने समझ लिए. आप फिर से प्रीवियस का प्रीवियस थोड़ा वीडियो बैक करके आप समझ सकते हो इसे, ठीक है. अब सेकंड कंपोनेंट हम पढ़ते हैं, सेकंड कंपोनेंट क्या कहता है भाई, फाइंडिंग द कंपोनेंट ऑफ फोर्स अलोंग द डिस्प्लेसमेंट.
अब हमें क्या करना है, फोर्स को तोड़ना है. अब हम डिस्प्लेसमेंट को नहीं तोड़ेंगे, अब हम फोर्स को तोड़ेंगे. किसे तोड़ेंगे? फोर्स को तोड़ेंगे. ठीक है, तो फोर्स को तोड़ने के लिए एक चीज है, तो थोड़ा ये यहां से कैंसिल आउट कर लूंगी, थोड़ा डायग्राम कॉपी किया गया है, ये सेक्शन नहीं रहेगा. ठीक है, कंस्ट्रक्शन हम पढ़ेंगे आगे. ओके, अब आते हैं फोर्स के. अब ध्यान देना क्या करने वाले हम, सेकंड कंपोनेंट है फोर्स, कंपोनेंट ऑफ फोर्स अलोंग विद डिस्प्लेसमेंट. डिस्प्लेसमेंट की तरफ हम फोर्स को तोड़ने वाले. चलो ध्यान देते, इफ पी ए रिप्रेजेंट द मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन ऑफ अ फोर्स, पी ए क्या रहेगा, मैं यहां पे मार्क कर रहा हूं बाय रेड पेन, ब्लू से मार्क करते हैं. ठीक है, ये रहेगा पी ए, ब्लैक से. दिस इज पी एंड दिस इज ए. तो पी ए क्या रहेगा, पी ए विल बी द मैग्नीट्यूड एंड डिरेक्शन ऑफ फोर्स है. तो ये पी ए क्या हो गया, दिस इज यहां पे लिख देता मैग्नीट्यूड एंड डिरेक्शन. किसका मैग्नीट्यूड डिरेक्शन ऑफ फोर्स एफ, जो यहां पे आपने मेंशन किया है, इट विल बी लेट अस पी ए. चलो ठीक है, देन द कंपोनेंट ऑफ फोर्स एफ इन द डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट. डिस्प्लेसमेंट किस तरफ हो रहा है, अलोंग एसी. डिस्प्लेसमेंट जो डिस्प्लेसमेंट है किसके अलोंग में, एसी के अलोंग में. एसी के अलोंग में डिस्प्लेसमेंट है, तो इस डिस्प्लेसमेंट में अगर फोर्स को मैं तोड़ना चाहता हूं तो कैसे टूटेगा. अब यहां पे एक फोर्स का जन्म, देखो फोर्स तोड़ना है तो हमें टूटना पड़ेगा. क्या हुआ, मैं इसे ग्रीन पेज से कर, ध्यान दो ये जो फोर्स एफ है, इस फोर्स को एफ कुछ इस तरीके से तोड़ दूंगा, क्योंकि मुझे डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मैं कह रहा हूं कि ए से सी की तरफ हो रही है, तो फोर्स का डायरेक्शन मैंने ए से सी की तरफ दिखा दिया. तो जब इसे तोड़ दूंगा तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा एफ कॉस थीटा. एफ कॉस थीटा कैसे बन गया, एफ कॉस थीटा कैसे बन चुका है, ये ध्यान दो, क्योंकि यहां पे एक एंगल जनरेट हो गया, यहां पे एक एंगल जनरेट होगा, दैट इज थीटा. और मैंने कहा था ये जो फोर्स को हमने बनाया है, दैट इज ब्लू कलर में हम जो फोर्स देख रहे हो, जो ब्लू कलर में फोर्स देख रहे हो, इस फोर्स को मैं नाम भी दे देता हूं, दैट इज एन ए. एन से ए की तरफ जो फोर्स जा रहा है, तो एन ए फोर्स क्या हुआ, मतलब ए सी की तरफ फोर्स कौन सा आ रहा है, एन ए फोर्स आ रहा है. ठीक है, फोर्स कौन सा आ रहा है, एन ए आ रहा है. ठीक है, देयरफॉर वर्क डन क्या होगा, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है सर, हाँ होता है. तो फोर्स क्या है, फोर्स इज एन ए एंड डिस्प्लेसमेंट इज ए से सी की तरफ, डिस्प्लेसमेंट इज ए सी, ए सी सॉरी गलत लिख दिया, डिस्प्लेसमेंट इज ए सी एंड अलोंग ए सी फोर्स इक्वल्स टू एन ए. ये बन गया सर एन इक्वल्स टू ए सी, चीजें क्लियर है. वैसे यहां पे आप देख रहे हो राइट एंगल ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल, राइट एंगल ट्राइंगल में हमने क्या कर दिया. अब कैसे लिख सकते हैं, कॉस थीटा, अगर हम इसमें अप्लाई करते हैं कॉस थीटा, ये थीटा है, कॉस क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस. इस केस में बेस क्या है, बेसिस क्या है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, बेस इज एन एन ए एंड हाइपोटेनियस इज पी एफ, पी एफ की तरफ सॉरी पी ए, पी ए हाइपोट बेस इज एन ए, एन ए बेस, एन ए बेस फॉर्म कर रहा है और एन ए बेस फॉर्म कर रहा है और आप ये देख सकते हो कि जो हाइपोटेनियस है वो पी ए बना रहा है. तो क्या हो जाएगा, एन ए इक्वल्स टू पी ए इंटू कॉस थीटा
ये इंटू कॉस थीटा बन जाएगा। एंड व्हाट इज एन ए? एन ए को हम इक्वेट कर सकते, एन ए क्या है, एन ए इज फोर्स अलोंग ए सी, द फोर्स एन ए, और पी ए क्या है, पी ए इज मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स। तो यहां पे हम पी ए को रिप्लेस कर सकते हैं एफ के साथ, और एन ए को हम रिप्लेस कर सकते डिस्प्लेसमेंट के साथ, डिस्प्लेसमेंट कितना है, दैट इज डिस्प्लेसमेंट कितना है, एन ए की वैल्यू यहां से हम आ गई, एन ए की वैल्यू क्या आ गई हमें, एन ए इज आउट दैट इज एन ए का मतलब हो गया एफ कॉस थीटा। और वी कैन पुट दिस इन इक्वेशन वन, सो इक्वेशन वन, सो इक्वेशन वन क्या बन जाएगा, वर्क डन, वर्क डन इक्वल्स टू एन ए की रिप्लेस कर सकते हैं एफ कॉस थीटा इंटू ए सी, ए सी क्या, एस इज डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट मतलब एस, एस इज डिस्प्लेसमेंट दैट इज एस, ये बन जाएगा एस। तो ये आ गया आपका फॉर्मूला, दिस इज एस, इज इट क्लियर है। दिस इज फोर्स का कंपोनेंट, अब देखो फोर्स का कॉस थीटा हमने ब्रेक किया यहाँ पे कंस्ट्रक्शन पे ध्यान देना, जब हमने ब्रेक किया दैट इज फोर्स का, फोर्स फोर्स को ब्रेक किया हमने, ठीक है। प्रीवियस इस पर्टिकुलर सेक्शन में हमने क्या किया था, इस पर्टिकुलर सेक्शन में हमने डिस्प्लेसमेंट को ब्रेक किया था, और इस सेक्शन में हमने फोर्स को ब्रेक किया, ध्यान देना, ठीक है। दिस इज बाय फाइंडिंग द कंपोनेंट ऑफ फोर्स अलोंग द डिस्प्लेसमेंट। होप सो कुछ सभी को क्लियर होगा, एक दो बार रिवाइज कीजिए, आपसे ये बन जाएगा, सिंपल सी है, ठीक है। आपको स्पेशल केस पे आते हैं पॉजिटिव वर्क डन, स्पेशल केस पे आते हैं पॉजिटिव वर्क डन, ठीक है। पॉजिटिव वर्क डन, नेगेटिव वर्क डन ही हम पढ़ने वाले, ओके। तो पॉजिटिव वर्क डन क्या होता है सबसे पहले ये समझते हैं, स्पेशल केसेस से पॉजिटिव वर्क डन पढ़ने वाले। पॉजिटिव वर्क डन इफ द डिस्प्लेसमेंट इज इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, डिस्प्लेसमेंट कैसा होना चाहिए, अगर डिस्प्लेसमेंट फोर्स के डायरेक्शन में है तो जो वर्क आप कर रहे हो वो पॉजिटिव रहेगा, जो वर्क पॉजिटिव रहेगा। अब हमारा फॉर्मूला क्या था, हमारा फॉर्मूला था डब्ल्यू इक्वल्स टू एफ एस कॉस थीटा, हम ये फॉर्मूले पर बात करते हैं, ठीक है। इफ थीटा इक्वल टू जीरो, थीटा इक्वल टू जीरो, कॉस जीरो कितना होता है, कॉस जीरो इज वन, दिस इज ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, कॉस कॉस अगर जीरो डिग्री है, थीटा अगर जीरो डिग्री है तो कॉस जीरो कितना हो जाएगा, कॉस जीरो वन हो जाएगा, मतलब डब्ल्यू इक्वल टू एफ एस इंटू कॉस जीरो विल बी डब्ल्यू इक्वल टू एफ इंटू एस कॉस जीरो वन हो गया, ठीक है। ये इस तरीके का जो वर्क होता है, दिस इज पॉजिटिव वर्क, दिस इज केस ऑफ पॉजिटिव वर्क, थीटा इक्वल टू जीरो। पॉजिटिव वर्क कहाँ कहाँ पे अपने को देखने मिलेगा, फ्री फॉल कंडीशन, कूली जब पर्टिकुलर चीज ओपन करता है ऊपर उठाता है, बॉडी रिवॉल्विंग अराउंड द वर्क, ये फर्स्ट है आपका, फ्रीली फ्री फॉल बॉडी, जो हम ग्रेविटी में पढ़ते हैं फ्री फॉल बॉडी, मोशन में पढ़ते हैं फ्री फॉल बॉडी। सेकेंड कूली, कूली ने क्या किया, इस ऑब्जेक्ट को फोर्स, इसने कूली ने इस ऑब्जेक्ट को मूव करने के लिए फोर्स किस तरफ लगाया होगा, अपवर्ड तरफ, अपवर्ड की तरफ फोर्स अप्लाई किया इस ऑब्जेक्ट को ऊपर उठाने के लिए। और डिस्प्लेसमेंट किस तरफ हुआ है इस ऑब्जेक्ट का, डिस्प्लेसमेंट भी ऊपर की तरफ हुआ है, मतलब क्या हुआ, डिस्प्लेसमेंट इज इन द डायरेक्शन ऑफ फोर्स, तो वर्क कैसा हुआ, पॉजिटिव हुआ। फर्स्ट कंडीशन में आते हैं, जो ऑब्जेक्ट है फोर्स क्या कर रहा है, फोर्स इसे डाउनवर्ड डायरेक्शन में खींचने की कोशिश कर रहा है, ग्रेविटेशन फोर्स, इस पर फोर्स अप्लाई कौन सा, ग्रेविटेशन फोर्स डाउनवर्ड डायरेक्शन में खींचने की कोशिश कर रहा है। डिस्प्लेसमेंट कैसा हो रहा है, डिस्प्लेसमेंट भी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, मतलब जिस तरफ फोर्स है उसी तरफ डिस्प्लेसमेंट है, तो पॉजिटिव वर्क डन। और थर्ड, ऑब्जेक्ट इसको रिवॉल्व करने की कोशिश कर रहा है, डिस्प्लेसमेंट ऑन रिवॉल्व हो रहा है और फोर्स भी फोर्स इसे अंदर की तरफ खींच रहा है, सेंट्रिपेटल फोर्स, सर्कुलर मोशन, अभी पढ़ा हमने प्रीवियस क्लास में, अंदर की तरफ खींचने की कोशिश कर रहा है और ये अंदर की तरफ ही मूव कर रहा है डिस्प्लेसमेंट, तो पॉजिटिव वर्क डन। ये कुछ एग्जांपल है पॉजिटिव वर्क, ओके। चलो बच्चों, थैंक यू फॉर दिस लेक्चर, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर, जो दोनों सेक्शन थे कंपोनेंट, फोर्स कंपोनेंट, डिस्प्लेसमेंट कंपोनेंट, वो ध्यान से आप पढ़ोगे, ठीक है। अच्छे नोट्स बनाओ इसके, जो पर्टिकुलर लिखा के दिए आपके पीपीटी में, बहुत अच्छा नोट्स है, आप इसी को बना लीजिए बहुत अच्छे तरीके से, जो लिखवा के देता है एक्स्ट्रा का वो भी लिखिए, जिस तरीके से लिखवाते वैसे उसी तरीके से लिखिए, ओके। थैंक यू बच्चों, थैंक यू।